हमारा एकदम चिकन प्याज एकदम गल गया है। अब इसमें कुछ नहीं करना है, बस मसाला मिलाना है बस। ये देखिए, अब इस केवल हल्दी मिलाया है, इसमें मसाला नहीं मिलाया है। अब इसमें मसाला मिला देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये मसाला है, ये गरम मसाला है। केवल अभी गरम मसाला मिलाएंगे।